अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। वेलकम माय यूट्यूब चैनल। तो सर आज हमारे पास है मीरा 2017 ट्रांसमिशन CVT, जिसका चैन ड्रम स्लिप हो गया था। हमने इसका चैन ड्रम जो है ना दूसरा डाल दिया। अभी हम इसको चेक कराते हैं। और ये इसकी वॉल बॉडी है जिससे गियर इंगेज होते हैं, शिफ्टिंग करती है। चले यार लिया बाल बड़ी वगैरह इसके लगाए।